नमस्कार। आप अपने परिवार के साथ कोरोना वायरस से सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, इसलिए मॉनिशास मंत्रा ने वी केयर का एक कैंपेन शुरू किया है, जिसमें हम रोज़ाना एक सिंपल हेल्दी टिप आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इस माहौल में सर्दी जुकाम से हमें सबको बच के रहना चाहिए, इसलिए हमने एक सिंपल सुजोग थेरेपी का ट्रीटमेंट आज सिखा रहे हैं आप सबको। हम सब जानते हैं कि अदरक का सेवन करने से सर्दी जुकाम में कितना फ़ायदा होता है, परंतु बहुत से लोगों को ये बात पता नहीं कि अदरक का रस सिर्फ हाथ में लगाने से उतना ही फ़ायदा होता है। तो चलिए ये प्रोसीजर, ये उपाय हम सीखें। अदरक का रस लें और अंगूठे से लेकर हाथ के लाइफ लाइन तक अच्छे से मल लें। कुछ ही सेकंड्स में ये सूख जाता है। इसे नियमित रूप से हमें दिन में 3 बार लगाना है, सुबह, दोपहर और सोने से पहले। अपने हाथ में लगाइए और परिवार के हर एक सदस्य के हाथ में लगाइए। आश्चर्य हो रहा है ना, इतना सरल तरीका सर्दी जुकाम के लिए। लगाना तो शुरू कीजिए और सुजोग थेरेपी का कमाल देखिए। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें और मुस्कुराते रहें।